अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारे पास एक आया है छोटा सा एक पावर टाइमर। और पावर टाइमर जो है वो हो गया था, एलसीडी ऑन थी इसकी पहले से, लेकिन ये वर्क नहीं कर रहा था। इसकी जो मेन लाइन है वहाँ से रिले ऑन नहीं हो रही थी। और ऑन होने की इंडिकेशन ये होती है कि ये जिसकी एलईडी जो होती है मेन फ्रंट पे, वो इसकी ग्लो कर जाती है जब इसका टाइमर ऑन हो जाता है। तो टाइमर फंक्शन तो जब काम करे जब इसकी पावर आए। तो ये ऑनलाइन मंगाया गया था और ऑनलाइन मंगाने के बाद इसको इंस्टॉल किया और कुछ अर्से में ही ये ख़राब हो गया। तो हमारे पास आया तो हमने चेक किया। तो मैं इसको फॉल्ट के बारे में बाद में डिस्कस करूँगा। पहले मैं इसकी थोड़ी सी आपको वर्किंग दिखा देता हूँ। ये इसका फ्रंट है कैबिनेट इसका, ये देखें इसका, ये इसकी डिस्क्रिप्शन 220 वोल्ट वर्किंग वोल्ट, 15 एम्पेयर की इसकी रिले लगी हुई है। आउटपुट कंट्रोल जो दिया हुआ है, दो इसमें कॉन्टैक्ट सीएम है, नॉर्मल ओपन नॉर्मल क्लोज। एक तरफ से लाइन और न्यूट्रल देंगे आप, जो कि यहाँ से देते हैं आप लाइन न्यूट्रल, और यहाँ से इसकी रिले आउटपुट निकलेगी, जहाँ से आप अपनी लाइट्स, फ्रिज वगैरह को और मुख्तलिफ़ चीज़ों को अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, प्रोग्राम कर सकते हैं, ऑन ऑफ कर सकते हैं। आज कल आपको पता है कि लाइट की सूरत हाल कैसी है, बिजली बहुत महंगी है, तो लोग अपनी अप्लाइंसेस को ऑन ऑफ़ करवा लेते हैं। और ये बहुत अच्छा टाइमर है, इस हवाले से ऑनलाइन मिल जाता है, सस्ता भी है और इसमें कोई इशू होता नहीं है वैसे। लेकिन इसमें थोड़ी सी ख़राबी इसमें हो गई थी, जिसकी वजह से हमने इसको खोला। ये इसका बैक साइड है, ये डिन रेल माउंट कहलाता है, जो कि जो जिसमें ब्रेकर वगैरह लगते हैं, इसी तरह से ये ब्रेकर की तरह इसमें ये हैंग हो जाता है और आराम से लग जाता है। इसकी छोटी सी थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन मैं इसकी बता देता हूँ। ये इसकी पावर रिले है। पावर रिले 48 वोल्ट डीसी पे डिज़ाइन है इसकी। और जैसे मैंने कहा था कि 10-15 एम्पियर की इसकी आउटपुट ये दे देता है। तो इसमें देखें, नॉर्मल ओपन के जो कनेक्शन दिए हैं वो 30 एम्पियर हैं, नॉर्मल क्लोज जो है वो 20 एम्पियर्स की इसमें रेटिंग दी हुई है। तो ये एक अच्छी रिले है, पावर के हवाले से अपनी अप्लाइंसेस वगैरह को आप इसमें चला सकते हैं। अच्छा, इसका सर्किटरी इस तरह से डिज़ाइन है कि इसकी मेन लाइन जब आती है तो ये एक रेजिस्टेंस और एक ये सेरामिक कैपेसिटर से होती हुई सप्लाई डायोड ब्रिज पे आती है। डायोड ब्रिज से ये डीसी बनती है। डीसी के बाद इसमें ये ट्रांसफ़र स्विचिंग के लिए, और स्विचिंग करा के ये जो इसकी इंटरनल बैटरी है, 3 वोल्ट की लिथियम की बैटरी, छोटा सेल है ये, लिथियम सेल है ये चार्जेबल, ये इसमें सप्लाई चली जाती है। नॉमिनल वोल्टेज इसमें चले जाते हैं और कुछ वोल्टेजेस जो हैं इसकी स्क्रीन की तरफ भी जाते हैं, जो कि इसकी एलईडी वगैरह को और इसके डिस्प्ले को ऑन भी रखते हैं और बहाल भी रखते हैं। वैसे अभी तो ये समझ लें कि सेल से ऑपरेटेड है इस वक्त, क्योंकि अभी लाइन कनेक्ट नहीं है, सेल से ऑपरेटेड। लेकिन ज़ाहिर बात है सेल भी डिस्चार्ज हो जाता है, तो इसको सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है मेन लाइन से। तो ये मेन लाइन से इसकी सेल चार्ज भी होता है। चार्ज होने के बाद इसके कुछ वोल्टेज के ये जो 4 वायर्स हैं, 4 वायर से इसकी एलसीडी पे चले जाता है। इसकी जो एलसीडी है इसके पीछे ही इसकी माइक्रो कंट्रोलर फिट है, जहाँ से हम प्रोग्राम वगैरह जो करते हैं तो वो स्टोर वगैरह इसके अंदर ही होता है। और इसकी जो दूसरी जो साइड है, जो रिले ऑन होती है, वो ये वाली रेजिस्टेंस है। यहाँ से रेजिस्टेंस से ये वाले इस ट्रांजिस्टर के होते हुए वोल्टेज इस डायोड से, और ये जो ट्रांजिस्टर है यहाँ से रिले इसकी देखें, ये रिले यहाँ से ऑन हो जाती है। इसकी 2 पॉइंट रिले के कॉइल की हैं, बाकी पॉइंट्स जो मेन आउटपुट के हैं वो ये वाले पॉइंट्स हैं। ठीक है, ये छोटी सी इसकी डिस्क्रिप्शन थी। मेन बहुत ज़्यादा कंपोनेंट्स नहीं है इसके अंदर। अच्छा, इसमें जो है जो डिस्प्ले हम आपको दिखा देते हैं। ये इसका जो बटन है, हम बटन लगाते हैं और इसको दिखाते हैं कि डिस्प्ले किस तरह चेंज होता है। ये देखें, इसमें कुछ टाइमर्स के फंक्शन है, ये प्रोग्रामिंग के फंक्शन है। अगर आप ऑन कराना चाहते हैं तो क्या टाइम रखते हैं आप, इसमें टाइमिंग जो है सेट कर लें, टाइम मिनट्स आवर्स जो भी है। ऑफ़ कराना है तो ऑफ़ की टाइमिंग्स वगैरह रख लें, जो भी आपने रखना है। और ये ऊपर जो है वीक के पूरे मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, ये सारा पूरे वीक का आ रहा है कि आप किस दिन क्या रखना चाहते हैं। और इसमें अच्छी खासी इसमें टाइमर की सेटिंग है ऑन ऑफ। तकरीबन 25-30 इसमें है कनेक्शन, प्रोग्रामेबल इसमें ऑप्शन है सेव करने के। दूसरा इसमें टाइम का फंक्शन है, आप टाइम भी चेंज कर सकते हैं, जो भी चेंज करना चाहें टाइम को रखें और इसको दबाएं और ये हो सकता है। इसके अलावा ये जो ऑप्शन है ऑन का,
इसको आप ऑटो पे रख लें, ऑफ़ पे रख लें। इस वक्त ऑफ़ करना चाहे टाइमर ऑफ़ है तो यानी कि टाइमर काम नहीं करेगा, आउटपुट फंक्शन पे ड्राइव नहीं करेगा। अगर आप ऑटो पे रखते हैं तो ये प्रोग्रामिंग के थ्रू चलेगा, जो प्रोग्राम आपने सेट किया है उसके थ्रू ये जो है ना ऑन ऑफ होगा। और अगर आप मुस्तकिल ऑन रखना चाहते हैं तो आप इसको इस बटन को दबा के मुस्तकिल इसको ऑन रख देंगे तो ये जो इसकी आउटपुट है, जो रिले आउटपुट है वो मुस्तकिल ऑन हो जाएगी। तो ये इसके थोड़े से फंक्शन हैं। और अब मैं इसको बताता हूँ कि फ़ॉल्ट हुआ क्या था। फ़ॉल्ट इसमें बहुत ही छोटा सा फ़ॉल्ट है इसमें। इसकी जो ब्रिज की जो आउटपुट पे ये कैपेसिटर लगा हुआ है, ये कैपेसिटर जो है ना हमारे पास जो इसमें लगा हुआ था कैपेसिटर, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला कैपेसिटर था और ये था 100 वोल्ट, 100 वोल्ट था। और ये आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा इसका ये देखें 4.7 UF और 100 वोल्ट कैपेसिटर था। ये शॉर्ट हो गया था, मैं आपको मीटर से चेक करा देता हूँ। बहुत छोटा सर्किट है, बहुत ज़्यादा डीप नहीं है, लेकिन मैंने कहा कि एक चीज़ आई है तो मैं आपको इसकी इन्फॉर्मेशन देता चलूँ, क्योंकि हम मुख्तलिफ़ चीज़ों पे हम वर्किंग कर रहे होते हैं। तो मैंने कहा चलें आपसे ये फॉल्ट भी डिस्कस किया जाए। ये देखें मैंने एक कंटिन्यूटी पे रखा है और ये देखें आप, ये ज़ीरो बता रहा है। ये मीटर पे आप देखिएगा गौर से, ये देखिएगा ये ज़ीरो बता रहा है। तो कैपेसिटर फुल शॉर्ट हो गया था। तो कैपेसिटर हमने चेंज किया, ये 100 वोल्ट कैपेसिटर था, हमने 160 का लगा दिया। कभी कभी पीछे जो है ना स्विचिंग डिवाइसेस ना की होती हैं कि मेन पे वोल्टेज पे बहुत ज़्यादा स्विचिंग हो रही होती, तो कैपेसिटर वगैरह ख़राब हो जाता। हमने जो है ना ये 160 वोल्ट का और 10 UF कैपेसिटर लगा दिया और ये माशाल्लाह हमारा ऑन हो गया। मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। मैं अभी सप्लाई इस वक्त मैंने ऑन की हुई है, मैं आपको सिर्फ इसके मेन लाइन पे लगा के दिखा देता हूँ। ये देखें ये इसकी LED ऑन हो गई, ये देखें LED ऑन हो गई। तो इसको हमने ऑन पोजीशन पर रखा हुआ है, इसको आप देखें, इसको ये हमने ऑन पोजीशन में रखा है। आप LCD पे देखें ऑन लिखा हुआ है, तो ऑन की सूरत में ये कंटिन्यू ऑन हो जाएगा, प्रोग्रामिंग पे काम नहीं करेगा। ये देखें जैसे ही मेन लाइन इसको दी जाएगी, जो कि हम मेन लाइन इसको मेन पे दे रहे हैं, जैसे ही मेन लाइन दी जाएगी तो ये आउटपुट जो है फ़ौरन ही हो जाएगी ऑन। अगर हम इसको प्रोग्रामिंग पे रखते हैं, मिसाल के तौर पे ऑफ़ रखते हैं, अब हमने ऑफ़ कर दिया, अब हम जब लाइन देंगे इसको तो ये ऑन नहीं होगा। ये देखें मैं इसको लाइन लगा भी रहा हूँ लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा क्योंकि हमने इसको ऑफ़ रख दिया। तो ये छोटी सी इसकी डिस्क्रिप्शन थी और मैंने कहा कि आपको मैं इसकी अपडेट करूं। ये अच्छा टाइमर है, अगर आपने घर में इस्तेमाल करना है तो आप मेन लाइन से इसको लगा सकते हैं और आउटपुट कंट्रोल आप अपने फ्रिज, अपने जो भी टीवी अप्लाइंसेस जो भी हम आप कंट्रोल करना चाहते हैं, ऑफ़ कराना चाहते हैं, आप ऑफ़ करा दें। एक टाइम लिमिट पे आके जो भी आपने प्रोग्राम सेट किया होगा उस पर जाके ये ऑफ़ हो जाएगा। ठीक है, आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि इस तरह की अच्छी बेहतरीन वीडियोस और मुख्तलिफ़ टेक्नोलॉजिकल वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह हाफ़िज़।